आ गया भाई डेन वेसन रिवॉल्वर 6 राउंड में 2.5 इंच की लेंथ है और क्रोम फिनिशिंग में है। 210 इसकी लेंथ है। पावर की बात करूं तो 2.6 ज्वेल्स का है। 4.5 .177 कैलिबर का है। इसके लिए आपको किसी भी तरह के लाइसेंस की जरूरत नहीं है। अगर मैं इसके एफपीएस की बात करूं तो इसमें टोटल 344 एफपीएस का पावर है। एक बार देख लो भाई लोडिंग इसकी, ये देखो फुल लोड है, फुल रिवॉल्वर लुक है। खरीदना कैसे है, नीचे दिए हुए नंबर पर आपको कॉल करना है और व्हाट्सएप करना है। ऑल ओवर इंडिया, ऑल ओवर इंडिया कहीं भी हो आपको हाथों हाथ डिलीवर मिल जाएगा।